Good morning, dear students. How are you? I hope you all are fine at your home. अब हम इंग्लिश की रीडिंग करेंगे। आज हम करेंगे पेज नंबर 5 साउंड ऑफ ई। ए की हमने पहले कर ली थी, आज हम करेंगे साउंड ऑफ ई की रीडिंग। हाँ जी, तो सभी बच्चे करेंगे। DEN डैन, HEN हैन, BED बैड, BELL बेल, TEN टेन, RED रेड, NET नेट, NEST नेस्ट। अब देखिए, रीड एंड स्पीक अलाउड। ये आपको वर्ड्स दिए हुए हैं, इन्हीं से रिलेटेड आपको वर्ड्स मिलेंगे, तो आपने इसकी रीडिंग करनी है। BED बैट, FED फैट, LED लेड, RED रेड, WED वेड। DEN डैन, HEN हैन, MEN मैन, PEN पेन, TEN टेन। BET बैट, GET कैट, JET जेट, LET लेट, NET नेट। BELL बेल, FELL फेल, SELL सेल, TELL टेल, WELL well, BEST best, FEST fast, REST rest, LEST less, NEST nest। सभी बच्चों ने पेज नंबर 5 की कंप्लीट रीडिंग करनी है। ओके बेटा, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।